क्या आप जानते हैं, हैदराबाद में समटाइम्स एक मिस्टीरियस हमिंग साउंड सुनाई देता है। Nobody knows exactly where it's coming from. Some people think it's underground tunnels. Others believe it's related to the Earth's magnetic field या शायद कुछ सीक्रेट एक्सपेरिमेंट्स चल रहे हैं। कुछ लोकल रेजिडेंट्स ये भी कहते हैं कि ये एक वार्निंग है किसी डिजास्टर से पहले। हैव यू हर्ड द हैदराबाद हम? कमेंट करके बताओ।